सुबह का समय था। नदी किनारे एक छोटा बत्तख का बच्चा खेल रहा था। अचानक उसका पैर किसी पत्थर से टकराया और वो हल्का सा गिर पड़ा। पानी में उसकी छोटी टोकरी बहने लगी। पास में ही छोटा खरगोश गाजरे इकट्ठा कर रहा था। उसने आवाज सुनी और तुरंत उछलता हुआ वहां आ गया। खरगोश बोला, घबराना मत, मैं लाता हूँ तुम्हारी टोकरी। वो तेजी से नदी के किनारे भागा, अपनी लंबी कानों से हवा का अंदाजा लिया और छलांग मारकर टोकरी पकड़ ली। बत्तख का बच्चा बहुत खुश हो गया। उसने मुस्कुराते हुए कहा, तू मेरा सच्चा दोस्त है। खरगोश हंसा, दोस्त वही जो मुश्किल में काम आए।